कराची में गार्डन के इलाके में तेज तरीन आंधी और तूफान के मनाजिर जो आप सच का साथ न्यूज़ की स्क्रीन पर देख सकते हैं। तूफान के बाद तेज हवाएं और साथ हल्की हल्की बारिश भी होती रही। देखते हैं हम गार्डन खड़े हैं। गार्डन के इलाके में ये मनाजिर आपको दिखाता जाए। एक हुआदार जो है, एक तूफान सा, एक आंधी सी आ रही है। ये मनाजिर आपको दिखाते जाए। गार्डन का ये इलाका है। कैमरा टीम के साथ शमसुल कमर, कराची।